वेलकम बैक गाइस टू माय चैनल। और जैसा कि मैंने बताया था कि आज मेरे नेक्सॉन की सेकंड सर्विस होने वाली है। तो जस्ट मैं अभी अपने पार्किंग में आ गया, मॉर्निंग 9:30 AM। तो अभी मैं जाऊंगा सागर मोटर ग्रेटर नोएडा, जहां से मैंने नेक्सॉन ख़रीदी थी। और देखते हैं कि ये सेकंड सर्विस का एक्सपीरियंस मेरा कैसा रहता है। फिंगर क्रॉस कि सब कुछ अच्छा रहे, कोई प्रॉब्लम ना हो, और जो छोटे मोटे से कॉस्मेटिक चीज़ें हैं वो सारी चीज़ें रिजॉल्व हो जाए। और गाइस थैंक यू सो मच आप लोगों के लव और सपोर्ट के लिए। चैनल काफ़ी अच्छा ग्रो कर रहा है और अच्छे अच्छे कंटेंट में कोशिश कर रहा हूँ बनाने के लिए। तो गाइस ऐसे ही प्यार और सपोर्ट करा करो। और हमारे फॉलोअर्स भी बढ़ते जा रहे हैं और वीडियोज़ के लाइक और व्यूज़ भी बढ़ते जा रहे हैं। मेरे एक वीडियो पर अभी तक 35,000 प्लस व्यूज़ हो गए, तो ये बहुत अच्छी बात है। और जिसने भी लाइक करा, जिसने भी मेरे वीडियोस को देखा, तो उसको थैंक यू सो मच। और मैं ऐसी अच्छी अच्छी वीडियोस डालते रहूँगा हर एक चीज़ों के ऊपर। और गाइस चलो मिलते हैं आपको सागर मोटर ग्रेटर नोएडा और कराते हैं अपनी सेकंड सर्विस। ठीक है, बाय बाय। अभी जो एक छोटी मोटी रैटलिंग वाली साउंड थी अभी गाड़ी के अंदर है, तो आज मैं फिर से डिस्कस करूँगा कि वो क्यों आ रही है और कहाँ से आ रही है। पहले तो लेफ़्ट पिलर से आती थी साउंड वो, अब वो लेफ़्ट पिलर से शिफ्ट होके पीछे चली गई है तो अब डिक्की वाले एरिया से वो साउंड आ रही है। और कभी कभी आगे के बोर्ड से भी आती है, डैशबोर्ड से भी आती है। तो बहुत वैसा नहीं है कि आपका ये बड़ा इशू है, ये छोटे मोटे से इश्यूज़ हैं जो कि मेरे ख्याल से रिजॉल्व हो जाएगी। और ऑल दो गाड़ी चलाने में बहुत मज़ा आता है। और अभी हमारी एक प्लान भी है जो कि हम इसको लेके जाने वाले हैं करीब 2000 किलोमीटर। तो उसकी भी वीडियोज़ आएगी, उसका भी एक्सपीरियंस शेयर किया जाएगा, हाईवे पे कैसा परफॉर्म करती है और क्या एवरेज निकलता है। क्योंकि अभी टाउन में गाइज मैं बोलूँ तो मैक्सिमम जो मेरा एवरेज यहाँ पे शो करता है 11-12 ही करता है, 11-12 से ज़्यादा नहीं करता। तो 11-12 थोड़ा सा कम होता है, चाहे आप किसी भी मोड में ट्राई कर लें। तो मे बी रीज़न ये भी हो सकता है कि अभी इस गाड़ी की सर्विस नहीं हुई है, तो फर्स्ट सर्विस के बाद ये सेकंड सर्विस है, तो मे बी सेकंड या थर्ड के बाद थोड़ी सी एवरेज खुले और स्पीड और परफॉर्मेंस में इम्प्रूवमेंट आए। और गाड़ी जब तक आप एक बार लॉन्ग ड्राइव पर नहीं लेके जाते हो तब तक परफॉर्मेंस भी उस साइड से निकलता नहीं है। तो आई होप कि इस मंथ मेरा जो लॉन्ग ड्राइव का है वो पूरा हो जाएगा, तो गाड़ी थोड़ी सी ऐसे सिंपल भाषा में बोलूँ तो गाड़ी थोड़ी सी खुल जाएगी और खुलने के बाद थोड़ी सी अच्छी परफॉर्मेंस निकलने लगेगी। ठीक है, तो फ्रेंड्स मिलते हैं सागर मोटर में और फिर देखते हैं कि वहाँ पे क्या और कैसे और क्या क्या वो करते हैं। बाय। तो गाइज़ अभी हम गए थे एक छोटी सी ड्राइव पे, गाड़ी की सर्विस हो गई है और सर्विस बहुत अच्छी हुई है।
तो जब ड्राइव पे गए तो बहुत सारी आवाज़ें आ रही थी, जैसे मैंने बताया ना, डिक्की से आवाज़ एक आ रही थी हल्की हल्की सी, और आगे वाले डैशबोर्ड से। तो अब इसका देखते हैं, इनके पास कुछ सोल्यूशन ये कर रहे हैं, तो आई गेस की वो चीज़ें ठीक हो जानी चाहिए। तो जैसा आप देख रहे हो इनके हाथ में कुछ ऐसा है जिससे वो कुछ करेंगे। तो गाइस जैसा कि आप देख रहे हो, इसमें फोमिंग करी जा रही है, फोम लगाए जा रहे हैं अंदर की तरफ, जिससे कि जो डैशबोर्ड का साउंड है वो आपका ना आए। तो गाइस जिनके भी रैटलिंग वाली नॉइस आती है या सामने फ्रंट से डैशबोर्ड से आवाज़ आती है, तो आप अपने सर्विस सेंटर में ऐसा कुछ उनको बोल सकते हो कि वो प्रॉपर अच्छे से तरीके से वो चेक करेंगे, फिर वो टाइप आपकी साउंड जो है बना है। ये प्रॉपर लगाया जा रहा है। जब मैं साइड से आपको दिखाऊंगा इसको, अच्छा दिख रहा है। अब इसको लगाने के बाद ऊपर से इसका कवर लगाएंगे। तो आई बिलीव कि ये ना हिट एंड ट्राई है, इससे चीज़ें ठीक हो जाए, तो मुझे तो लगता है कि चीज़ें ठीक हो जाएगी। ये है मयंक, जो आज मेरी टाटा नेक्सॉन को देख रहे हैं। तो मयंक भाई बताओ, मैंने जो इश्यूज़ बताए थे उसका क्या किया तुमने? एक मैं ना बहुत परेशान था कि अपनी रैटलिंग वाली नॉइस से, जो कि मेरी दरवाजे से आती थी और पीछे डिक्की के साइड से भी आती थी, तो इसके लिए क्या करा तुमने? आपकी जो पीछे के जो ट्रिम है ना, लेफ्ट साइड के डोर की, हाँ, ट्रिम को खोल के हमने एडजस्ट किया है दोबारा से सारे डोर को, और डिग्गी की ट्रिम को और पार्सल ट्रे को एडजस्ट किया है। पार्सल ट्रे को सारी को एडजस्ट किया है। और ये एक थी, ये ना यहाँ टकरा रही थी, इससे भी आवाज़ आ रही थी, तो इसको भी ठीक कर दिया गया। और मैं इसमें एक और चीज़ था, जो मेरा ना स्लेटर था, उसको मुझे ऐसा लग रहा था ना क्लच बहुत टाइट है, तो उसको भी कुछ तुमने एडजस्ट किया था? उसमें लुब्रिकेशन कराई। और इसका एवरेज कब इंप्रूव हो जाएगा, कुछ ऐसा आइडिया है? अभी तो गाड़ी की सेकंड सर्विस थी, तो सेकंड सर्विस में कुछ समझ में आता नहीं। एवरेज तो एक्चुअली जो एवरेज जो इंप्रूव होगा भी वो तो होगा थर्ड सर्विस के बाद से, मतलब जिसमें जब इसमें ऑयल चेंज हो जाएगा एक बार। बाकी नॉर्मली एयर फिल्टर साफ कराया है बाकी, और स्पार्क प्लग वगैरह साफ किए हैं, तो थोड़ा इंप्रूवमेंट तो होगा। थोड़ा इंप्रूवमेंट तो होगा। बाकी मेजर जो एवरेज चेंज होगा वो इसके बाद ही होगा। और तुम यहाँ पे कितने साल से हो? भैया मैं यहाँ पे 2 साल से हूँ। 2 साल से हो? वैसे कहाँ से बिलोंग करते हो? मैं यहीं से ही बिलोंग करता हूँ, ग्रेटर नोएडा से करते हो। तो तुम्हारा काम बस गाड़ियों का जो भी रिक्वायरमेंट है वो सारी चीज़ें देखते हो? ठीक है। और बाकी आई होप कि इसमें आपको इश्यूज़ नहीं आएंगे। बिल्कुल नहीं आएंगे भैया, बिल्कुल परेशान मत हो, मेरा नंबर आपके पास है। हाँ, और शेयर भी कर देना अगर बिल्कुल मैं शेयर कर दूंगा। मैं काफ़ी टाइम से हूँ और काफ़ी टाइम तक रहने वाला हूँ आगे भी, ऐसा नहीं। तो टाटा की सारी गाड़ियाँ तुम देखते हो? टाटा की सारी गाड़ी। तो ये आपको मिलेंगे सागर मोटर में, और अपना नाम बताना? मयंक भाटी नाम है। मयंक भाटी आपको मिलेंगे सागर मोटर, ग्रेटर नोएडा के अंदर। तो आप कभी भी आते हो मेरी वीडियो देख के, तो आप इनसे डायरेक्ट कनेक्ट कर सकते हो। इनका नंबर मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, तो आप इनसे अपने रिक्वायरमेंट और जो भी इशूज़ होंगी वो सारी चीज़ें आप सॉल्व करा सकते हो। ठीक है मयंक? ठीक है सर, चलो। हेलो, वेलकम बैक गाइस। फाइनली मेरी सर्विस हो गई, सेकेंड सर्विस थी ये, और ये काफ़ी अगर मैं एक्सपीरियंस की बात बोलूँ तो इस बार समहाउ मुझे एक्सपीरियंस काफ़ी अच्छा हुआ। जैसे कि मेरे पिछले वीडियो में अगर आपने देखा होगा कि फ़र्स्ट सर्विस जो मैंने कराई थी, तो उसका एक्सपीरियंस मेरा बहुत कुछ खास अच्छा था नहीं।
तो सेकंड सर्विस का टच वुड बहुत अच्छा एक्सपीरियंस था। मेरी बात मयंक से हुई थी, जो मयंक यहाँ पे मेरी गाड़ी को टेक केयर वो कर रहा था और उसके सुपरविजन में वो सारी चीज़ें हुई। तो गाइस इसमें अगर मैं बोलूँ सर्विस में तो थोड़ा सा टाइम तो लगता ही है ऑब्वियस। अगर आप आते हो और अगर आपके कार में थोड़ी सी इश्यूज़ हैं तो वो ऑब्वियस उसके लिए आपको एक्स्ट्रा थोड़ा सा टाइम देना पड़ता है। तो मेरे जो कार में इश्यूज़ थे वो था एक तो रैटलिंग की नॉइस जो कि बड़ी गंदी से मुझे इरिटेट करती थी। तो एक रैटलिंग नॉइस थी जो कि सिर्फ पहले इस पिलर से आवाज़ आती थी, लेफ़्ट पिलर से। तो लेफ़्ट पिलर के साथ साथ बैक से भी आने लगी और फिर फ्रंट से भी आवाज़ आने लगी थी। तो सर्विस होने के बाद मैं ना मयंक के साथ एक ड्राइव पे गया जहाँ पे हम ये सारी चीज़ें देख रहे थे कि कैसे क्या है। तो जब ड्राइव पे हम गए तो वो साउंड टचवुड इससे तो नहीं आई। तो फिर जब हम ड्राइव पे गए तो वो साउंड इस वाले दरवाजे से तो नहीं आई बट पीछे से क्लियरली आ रही थी और आगे वाले डैशबोर्ड से आ रही थी। तो फिर हम फिर वापस आए यहाँ पे और वापस आने के बाद फिर ये हुआ कि हम क्या करें। तो क्या करें तो गाइस मैं ऐसे बताऊं तो फिर उन्होंने गाड़ी के आगे वाला जो फ्रंट होता है, फ्रंट बोर्ड जिसको हम बोलते हैं, जैसे कि मैं अगर आपको दिखाऊं तो ये वाला जो एरिया है इसको पूरा खोला था और इसके अंदर पूरी अच्छी तरीके से फोम की जो बिडिंग होती है, फोम की बिडिंग लगाई थी और ये पूरा अच्छे से टाइट किया था। तो इसके बाद यहाँ से सामने से फ्रंट से गाइस आवाज़ अब नहीं आ रही है। तो ये एक बहुत अच्छा साइन है कि उन्होंने उस चीज़ को समझ गए कि वो आवाज़ किसके वजह से आ रही थी। तो अब वो उन्होंने वहाँ से रिपेयर किया तो उसके बाद से वो आवाज़ अभी नहीं आ रही है। उसके बाद मैं धीरे धीरे चलाऊँगा, अगर आती है तो फिर मैं देखता हूँ कि क्या करना है, बट अभी फ़िलहाल के लिए वो आवाज़ नहीं आ रही है। और गाइस पीछे से जो आवाज़ आती थी यू वॉन्ट बिलीव कि वो आवाज़ क्यों आती थी। एक तो जो मेरा पार्सल ट्रे है, ट्रे के नीचे 2 बॉल से लटके होते दोनों साइड में, राइट और लेफ्ट। तो वो जब भी गाड़ी हिलती थी ना तो वो टकराता था, उसका रबड़ थोड़ा ऊपर हो गया था, उसके प्लास्टिक वाला पार्ट ऐसे टकराता था तो एक उससे साउंड निकलती थी। और दूसरा जो पीछे का जो नंबर प्लेट है, नंबर प्लेट वाइब्रेट कर रहा था। तो नंबर प्लेट जो वाइब्रेट कर रहा था तो उसके पीछे उन्होंने क्या किया कि एक अगेन फोम ही लेकर फेविक्विक से पीछे नंबर प्लेट के पीछे चिपका दिया, जिसकी वजह से अब नंबर प्लेट अगर हिलेगा भी तो वो फोम के ऊपर ही रहेगा, उससे कोई आवाज़ कोई भी साउंड उससे जनरेट नहीं होगी। तो वो वाली भी प्रॉब्लम पीछे से जो आ रही थी उन्होंने सॉल्व कर दिया है। लेकिन अगेन मैं फिर यही बोलूँगा कि अभी मैं गाड़ी चलाऊँगा थोड़ा और, मतलब 2-3 दिन 4 दिन चला कर देखता हूँ। अगर नहीं आती है तो बहुत अच्छी बात है, अगर आती है तो अगेन जैसा कि इसने बोला मयंक ने कि अगर कोई भी सर प्रॉब्लम आती है तो आप मुझे बताना, आप आ सकते हो और उसके बाद सारी चीज़ें आपकी वो ठीक करा देंगे। तो एक पॉजिटिव वाइब्स थी जो मुझे लगी इस बार की सर्विस में, सेकंड सर्विस में। सेकंड सर्विस का जो मेरा बिल है वो 0 ही है। सेकंड सर्विस में कुछ आपको चार्ज नहीं होता। तो अगर आप यहाँ पे देख पाओगे तो यहाँ पे बिल 0 है। तो इसका बिल हमारा 0 ही आया क्योंकि सेकंड सर्विस में कोई चार्ज होता नहीं है। तो उसके बाद गाइस अब मैं निकल रहा हूँ अपने घर की तरफ और देखता हूँ कि रास्ते में क्या सच में कोई साउंड आती है या नहीं आती है, या ये प्रॉब्लम हमेशा के लिए रिजॉल्व हो गई है। और जहाँ तक एवरेज का सवाल था तो एवरेज का ये था कि मेरी गाड़ी जैसे कि मैं कई बार बोल चुका हूँ कि चली थोड़ी कम है। अभी तक मैंने सिर्फ 1200 किलोमीटर ही चलाया है और 2 सर्विस हुई है। तो अभी इन्होंने जैसे समझाया कि 1 साल जब गाड़ी थोड़ी हो जाती है, आप अच्छे से हाईवे पे लेकर जाते हो, जो गाड़ी थोड़ी सी खुल जाती है तो आपका एवरेज ऑब्वियस इंप्रूव हो जाएगा। लेकिन एक छोटी सी जो ड्राइव पे हम लोग गए थे तो उन्होंने क्या किया था मयंक ने कि 60 और 70 के बीच में ही वो रखा था मीटर का स्पीड। तो जो एवरेज मेरे मीटर में शो कर रहा था 19, 20, 22 तक शो किया। तो आई गेस कि हाँ, मतलब चलाने के ऊपर भी बहुत डिपेंड करता है कि आप किस तरीके से चलाते हो, किस स्पीड से चलाते हो और कहाँ चलाते हो। अभी जैसे कि मयंक ने जो चलाया वो तो खाली रोड था, वहाँ पे ना ही कोई स्पीड ब्रेकर थी, ना ही कोई ट्रैफिक था, खाली रोड था। तो खाली रोड पे तो ऑब्वियस वो आएगी। लेकिन जब दिल्ली एनसीआर के ट्रैफिक की मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको हमेशा क्लच, ब्रेक और ये सारी चीज़ों को दबाना पड़ता है, रोकना पड़ता है। तो वहाँ पर एवरेज में ऑब्वियस फ़र्क पड़ेगा। तो गाइस ये था आज का मेरा वीडियो, आज का रिव्यू था ये सेकंड सर्विस के ऊपर। आई होप आप सबको काफ़ी लर्निंग मिली होगी, काफ़ी आपकी चीज़ें सॉल्व हुई होगी कि आपकी रेटलिंग वाली नॉइस आप कैसे ठीक करोगे, जो आपके फ्रंट से आती है और जो आपके बैक से आती है। इसकी छोटी छोटी सी क्लिप्स हैं जो कि मैं इसमें डाल चुका हूँ, आप आई गेस वो देख चुके होंगे। और अगर आपको ये वीडियो से अगर थोड़ी सी भी ये इन्फॉर्मेशन आपको मिलती है तो प्लीज़ गाइस लाइक करो मेरे चैनल को, सब्सक्राइब करो और शेयर करो। और मैं ऐसे ही ट्राई करूँगा अच्छे अच्छे वीडियोज़ लेकर आने के लिए।
और गाइस जब आप सागर मोटर आओ सर्विस के लिए तो आप एक बार मयंक से कनेक्ट कर सकते हो। मयंक काफ़ी मुझे जेन्युइन सा डाउन टू अर्थ बंदा लगा, जो कि आपकी प्रॉब्लम्स को अच्छे से समझ रहा था। तो गाइस प्लीज़ आप एक बार मयंक से कनेक्ट कर सकते हो, उसका नंबर मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा। मयंक है जो ग्रेटर नोएडा सागर मोटर में काम करता है। थैंक यू सो मच फ्रॉम मनी टेक फैमिली, मनी टेक रिव्यू फैमिली की तरफ से थैंक यू सो मच है आप सभी को, जिसने भी मेरे वीडियोस को देखा, जो एडमायर और लाइक करते हैं उसको थैंक यू सो मच, दिल से थैंक यू सो मच। और लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, तब तक के लिए बाय। और प्लीज़ अपने अपने वैक्सीन ले लें, क्योंकि अभी कोविड का बड़ा तांडव होने वाला है। ऐसा लग रहा है कि थर्ड वेव में पता नहीं क्या ही होएगा, क्योंकि सारी दुनिया पहाड़ पे चली गई है। तो गाइस प्लीज़ अपने अपने वैक्सीन आप ले लें और अपना और अपने परिवार का और सारे लोगों का ख्याल रखें। चलो गाइस, थैंक यू सो मच, मिलते हैं नेक्स्ट ब्लॉग में, बाय बाय।